बोलते लगा रखा है इसमें। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू मोटो यार्ड। तो सुबह आज हमने खोली है स्टैंडर्ड। तो आपको साउंड चेक कराया था, शायद आपने चेक करा होगा। तो हमने फिर से एक हेड खोल लिया। तो हेड में काफ़ी भारीपन की आवाज़ थी। ये हाल फिलहाल ही किसी ने काम करा हुआ। ये देखिए कितनी गाइडें ख़त्म है। आप खुद देख सकते हैं नज़दीक से ये कितनी गाइडें ख़त्म है। देख रहे हैं कितनी हिल रही है। बहुत ज़्यादा ही ख़त्म है और ये किसी ने काम कर रखा है इसका। ये देखिए, ये भी देखिए, दोनों की दोनों ही गाइडें ख़त्म है। एवरेज एकदम ओके है, पर ये गाइडें देखिए बिल्कुल ही ख़त्म हो रखी है। दोनों की दोनों, एक भी नहीं, दोनों गाइडें ख़त्म है इसकी। एक बार दोबारा भी बड़ा वाला आपको चेक कराया था। ये देखिए, ये देखिए, इधर देखिए, यहाँ से भी देखिए कितनी हिल रही है। यहाँ से तो बहुत ज़्यादा हिल रही है। इतनी कभी नहीं हिलती। इतनी गंदी आवाज़ थी, इतनी गंदी आवाज़ थी। आपको साउंड मैंने चेक कराया था, आप चेक कर लीजिएगा ज़रूर। और अब इसको कल हम पैक करके, अभी तो काफ़ी रात हो चुकी है, अभी हमने गाड़ी खोली है, तो कल हम इसको ओके करा के लेके आएंगे। फिर आपको इसको पैक करके फिर इसकी आवाज़ चेक करेंगे। और यहाँ से भी बाल देखिए कितने कट चुके हैं ज़बरदस्ती, और गंदगी भी काफ़ी है। तो ये वीडियो देखना ना भूले और ये गलती ना करें। देखिए कितनी है, ख़त्म पड़े हैं बिल्कुल ही। हमें इतना लग रहा है कि आवाज़ से ही पता चल गया गाड़ी भारीपन इतना आ रहा है, तो फिर कैसे पता चलेगा। तो चलिए इसको भी कंप्लीट करते हैं एकदम ओके, ठीक है। तो गाइस हेड ओके आ चुका है बुलेट का, वो भी ओके रिपोर्ट ओके, जिसकी गाइडें डली हैं। और आपको गाइडें चेक करा दे। ये देखिए, ये देखिए दोनों गाइडें डली हैं इसकी। ये देखिए, और आपको दिखाया था प्ले कितनी है इसके अंदर। ये देखिए दोनों वॉल, कोई हिल रहा है? नहीं हिल रहा। अब ये छोटे वाला चेक करें। ये देखिए, ये भी नहीं हिल रहा, एकदम एक्यूरेट है। वॉल हमारे पुराने ही है, नए वॉल नहीं है, क्योंकि वॉल फटे हुए थे पर सेट होने की तार पे थे वो। हमने वॉल नए नहीं डाले। देखिए वॉल पुराने ही है। और इसके अंदर जो आपको पता चलता है खड्डे होते हैं, नहीं है कोई भी खड्डा। देखिए बिल्कुल भी नहीं है, और एक्यूरेट पूरी फिटिंग के साथ है ये। और जब इसको हम लगाएंगे, जो हमारी गाड़ी धड़क रही है ना, बिल्कुल भी नहीं धड़केगी। आपने साउंड सुना ही था कैसी धड़क रही थी, फड़ा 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 फड़ा, जैसे पता नहीं क्या हो गया। अधिकतर मैकेनिकों को समझ नहीं आती कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। वो थी गाइड की प्रॉब्लम, क्योंकि गाइड के जो वॉल थे ना बहुत ज़्यादा ही हिल रहे थे। बहुत ज़्यादा हिलने की वजह से इसके अंदर साउंड आ रही थी बहुत ज़्यादा। अब ये साउंड हो जाएगी बंद। अब इसको हम करेंगे फिट। आज नहीं करेंगे, यार टाइम हो गया बहुत ज़्यादा, करेंगे कल। आज का काम हो गया आ गया, तो कल इसको फिटिंग करेंगे। लास्ट में आपको पूरी पैक करके साउंड चेक कराएंगे। ओके, कल मिलते हैं। ये हेड हो गया इसका तैयार, कंप्लीट एकदम। बाल वगैरह सपिंग वगैरह सब लग चुके हैं इसके। फाइनली गाइस बुलेट हमारी हो चुकी है फाइनली एकदम। तो हमने इसको स्टार्ट करके आपको चेक कराते हैं कि ये आवाज़ जो आपको दिखाई थी कि गड़गड़ गड़गड़ की आवाज़ कर रही थी, कितनी दब रही थी। तो आपको इसको चेक कराते हैं कि कैसी है। एक तो एक किक में गाड़ी स्टार्ट, एकदम ओके हो गई आवाज़। जो इसकी धड़क रही थी ना, उसकी आवाज़ बिल्कुल खत्म हो गई है। तो गाड़ी हो गई हमारी सेट। हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए
फिर मिलेंगे, और हमारा पेज को फॉलो करता रहिए, ऐसी बढ़िया वीडियो आपको मिलती रहेगी हमेशा। ओके बाय।